तो देख सकते हैं साथियों, बकरी शेड निर्माण का 7वां दिन का हम आप लोगों को काम दिखा रहे हैं कि कहाँ तक काम हुआ है। और देख सकते हैं यहाँ से दीवार खाली था जो कि जोड़ैया चालू हो रहा है। और धीरे धीरे हम आप लोग को आगे भी दिखाते हैं कि उधर से कहाँ तक हुआ है। देख सकते हैं यहाँ तक का काम हुआ है। और इधर जो है ये दीवार पहले आगे का इतना दूर तक पिलर खड़ा हो गया है, पीछे का हो रहा है। इसके बाद और आगे का भी काम हम आप लोगों को दिखाएंगे। तो देख सकते हैं